So, my name is Sana Sleem. I'm a member of ICMA and Master of Ceremony for this webinar on Management Accountants as Management Consultants. So, the purpose of this seminar is to know how we can become, employer consultants rather than employee. We will learn in this seminar how we can develop our own practice, how to deal with taxation, corporate and other related matters. So, before starting this seminar, I would like to thank you, Technical Support and Practice Development Committee of ICMA, who has arranged this webinar in collaboration with National CPD Committee. Now I would like to call our first expert speaker on the topic of this webinar. So before I will ask them to start speaking on the topic, I would like to briefly introduce Sir Ghulam Mustafa Qazi. Ghulam Mustafa Qazi, sir, is a fellow member of Institute of Cost and Management Accountants of Pakistan. He is a chief executive Tariq Qazi Management Consulting. He has more than 20 years experience in the field of management and tax consultancy. He had also served the institute as a vice president and chairman TSPD committee. So we are really honored that today Sir Ghulam Mustafa Qazi are with us, and he will be elaborating us. He will be telling us that how we can be a practitioner, how we can be a employee rather than employer rather than employee. So please, Sir Ghulam Mustafa Qazi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allah Taala ke paak naam se shuru karta hu, jo bada meherban aur nihayat rahm karne wala hai. Aur the role of management accountant is to optimize the value for business. So aap chahe job kar rahe hain, chahe business kar rahe hain, aapka role jo hai wo business ki value addition hai, optimization of the business value. Aur if you are a consultant, to aap dominate kar rahe hote hain apne is role ko aur aap apne liye kaam kar rahe hote hain. So today we will discuss how a management accountant can provide services, can be an entrepreneur, and use its his knowledge and expertise to deliver services to its clients. So, सबसे पहले ICMA पाकिस्तान, जहाँ के हम member हैं, वो हमसे ये expect करता है कि हम जो भी करें, चाहे जॉब कर रहे हो या बिजनेस कर रहे हो, हमें कोर वैल्यूज, कोर जो हमारे हैं उनको हमें ख्याल रखना चाहिए, पर्सनल लाइफ में भी और उसके साथ साथ आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी. और मैंने यहाँ पे ये पांच कोर वैल्यूज मेंशन की हैं. कॉम्पिटेंस, फर्स्ट ऑफ ऑल तो वी आर कॉम्पिटेंट एंड वी ऑलवेज स्ट्राइव टू बी मोर कॉम्पिटेंट. और देन इनोवेशन इज द नीड ऑफ द डे. So we need to be innovated to understand what's going on around us, or hum kaise different kar sakte hain kaam aur achhi services provide kar sakte hain. Then ethics hain, jinko hamesha humne khyal rakhna hai. Code of ethics hamara ICMA ka bhi hai, IFAC, SAFA ka bhi hai, aur uske saath saath hamare kuch personal code of ethics bhi hain jo hamare ghar walon ne hame sikhaye hain, hamare parents ne hame sikhaye hain. Hame hamesha unka khyal rakhna hai. और देन ट्रांसपेरेंसी है कि हमेशा ट्रांसपेरेंट रहें और जो भी काम करें टू द बेस्ट करें, टू द बेस्ट ऑफ योर स्किल्स, और हमेशा स्ट्रेट फॉरवर्ड रहें और अच्छा काम अच्छा डिलीवर करें. देन प्रोफेशनलिज्म है, ओबियसली यू नीड टू प्रेजेंट प्रोफेशनली एवरीवेयर. तो ये तो बेसिक था. बट बेसिकली मैं बात आज करूँगा एंटरप्रेन्योरशिप पे, और उसकी डेफिनेशन अगर हम देखें तो विकिपीडिया इसको डिफाइन करता है, द प्रोसेस ऑफ डिजाइनिंग, लॉन्चिंग एंड रनिंग अ न्यू बिजनेस व्हिच इज ऑफन इनिशियली अ स्मॉल बिजनेस. तो डिजाइन करना, लॉन्च करना और रन करना एक नए बिजनेस को ही एंटरप्रेन्योरशिप होता है, एंड इट नीड्स अ लॉट ऑफ करेज. बहुत सारे लोग बिजनेस नहीं कर पाते बिकॉज उनके अंदर ये हिम्मत नहीं होती कि वो रिस्क ले सकें, क्योंकि इसमें रिस्क इन्वॉल्व है. Then another definition is capacity and willingness to develop, organize and manage a business venture along with any of its risks in order to make a profit. So, आपके अंदर capacity भी होनी चाहिए, willingness भी होनी चाहिए, courage भी होना चाहिए कि आप एक नया business develop कर सकें, उसको organize कर सकें, उसको फिर manage कर सकें और फिर उसको obviously grow कर सकें. तो एक जो entrepreneur होता है वो एक इनिशिएटिव लेता है
और उसके अंदर जो कैपेबिलिटीज होती हैं उनको वो कैपिटलाइज करने की कोशिश करता है, और कोशिश करता है कि जो उसके स्किल्स हैं उससे दूसरों को फायदा पहुंचे। अच्छा, इस हवाले से अगर हम बात करें कि सिग्निफिकेंस ऑफ बिजनेस इन इस्लाम, तो हमारे लिए सबसे बड़ी जो बात है वही है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इजाजत फरमाई, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि अल्लाह ने रिज्क के 10 हिस्से मुकर्रर किए हैं और उसमें से 9 हिस्से तजारत में है। तो 90% रिस्क जो है वो आपके बिजनेस में है, और 10% रिस्क जो है उसके अलावा है। और उसके अलावा एक और हदीस है जिसमें कहा गया कि जिस पर कसब व मईशत तंग हो जाए उसको चाहिए कि अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम व तस्लीमात के पेशा तजारत को अख्तियार करे। और एक और जगह पे है कि जो ताजर तजारत के अंदर सच्चाई और अमानत को अख्तियार करे वो क्यामत के दिन अम्बिया सिद्दीकीन और शुहादा के साथ होगा। और उसके अलावा एक और इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह ताला सन्नत और खरफत को पेशा अख्तियार करने वाले मुसलमान को पसंद फरमाते हैं। तो अल्लाह ताला पसंद फरमाता है कि आप बिजनेस करें, चाहे वो कोई भी बिजनेस हो। तो बिकॉज वी आर हेयर टू डिस्कस अ स्पेशल बिजनेस एज अ कंसल्टेंट, तो हम फोकस करेंगे इस बिजनेस की तरफ। और सबसे पहली बात जो हम इन अहादीस को शेयर करने का मकसद ये था कि हम अगर बिजनेस करना चाह रहे हैं तो हम ध्यान में रखें कि हम लोग एक सुन्नत को अडॉप्ट करने जा रहे हैं। तो ये सवाब का काम इस नियत से आप स्टार्ट करें तो अल्लाह ताला इसमें बरकत भी अता फरमाएगा। कैन वी स्टॉप फॉर द अजान एंड अ ब्रीफ ब्रेक फॉर द प्रेयर एटसेट्रा? Yes, sir. We can stop, but if you allow, we can stop at 6:25. What do you think? No problem. As you wish. Okay, just wave me when the time is over for the break. Sure. चलें, let's continue. तो मैंने कुछ core values वहाँ पे discuss की थी। तो ओवरऑल मैं अगर कहूं कि हमें कौन कौन सी कोर वैल्यूज को अडॉप्ट करना है, तो उसमें सबसे पहली जो बात मैंने यहां लिखी है वह ऑनेस्टी है। बी ऑनेस्ट विद योरसेल्फ एंड योर क्लाइंट्स एंड हूसओवर इज इन कॉन्टेक्ट विद यू और हूसओवर इज यू आर डीलिंग विद हिम और हर। पहली चीज जो है ऑनेस्टी है। देन ट्रस्टवर्दीनेस है। तो आप ट्रस्टवर्दी होंगे तो आप ग्रो भी करेंगे, लोग आप पे ट्रस्ट करेंगे, और यही वैल्यू है जो आपको आगे लेके जाएगी। देन इंटेग्रिटी है। कॉन्फिडेंशियलिटी, आई वुड लाइक टू डिस्कस, कॉन्फिडेंशियलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट इन आर बिजनेस, स्पेशली व्हेन द फाइनेंस इज कंसर्न्ड। और उसके अलावा टैक्सेशन मैटर्स हैं या बाकी फाइनेंशियल मैटर्स हैं, ये वो मैटर्स हैं जिन पे लोग जिनको अपने आप तक महदूद रखना चाहते हैं या अपने उन चंद लोगों के पास देखना चाहते हैं, लिमिट करना चाहते हैं जो आपके कांटेक्ट में हैं। देन केयर, केयर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने क्लाइंट की जितनी केयर करेंगे उतना ही आप ग्रो करेंगे। लेटर ऑन हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ये मैं ज़रा क्विकली इसको डिस्कस कर रहा हूँ। देन रिस्पॉन्सिवनेस कि आपके पास जो इंक्वायरी आई है, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट आई है, उस पर आप रिस्पॉन्सिव हों, आप रिस्पॉन्स दें विद इन ड्यू टाइम, और कोशिश करें कि क्लाइंट के टाइम भी सेव करें और अपना टाइम भी सेव करें। लेकिन इसके साथ ही जो लास्ट कोर वैल्यू है दैट इज़ क्वालिटी। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जल्दी करने के चक्कर में आप क्वालिटी को कंप्रोमाइज ना करें। इट मीन्स के ये वो कोर वैल्यूज़ हैं। इसके अलावा भी हो सकती हैं, मैंने जो आइडेंटिफाई की हैं वो ये हैं कि अगर आप इन कोर वैल्यूज का ख्याल करेंगे तो आप कामयाब रहेंगे इंशाल्लाह। देन हु इज कंसल्टेंट? अ कंसल्टेंट इज अ प्रोफेशनल हु प्रोवाइड्स एक्सपर्ट एडवाइस इन अ पर्टिकुलर एरिया और अ नंबर ऑफ रिलेटेड एरियाज टू हिज हर क्लाइंट्स। तो कंसल्टेंट एक ऐसा प्रोफेशनल होता है जो कि एक्सपर्ट होता है किसी एरिया में या कुछ एरियाज में, और वो उस एरिया में, पर्टिकुलर एरिया में या उससे रिलेटेड एरियाज में एक्सपर्ट एडवाइस दे रहा होता है अपने क्लाइंट्स को।
तो मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स को अगर हम देखें, लिमिट करें अपने आप को एज अ कंसल्टेंट बीइंग अ मैनेजमेंट अकाउंटेंट, तो हमारे पास जो स्किल्स होते हैं उसमें हमारे पास टैक्सेशन का स्किल है, इनकम टैक्स सेल टैक्स हो गया, एटलीस्ट ये दो स्किल्स हमारे पास होते हैं। देन वी लर्न अबाउट कॉर्पोरेट लॉस, तो हम इस पे भी एडवाइस दे सकते हैं लोगों को। देन आवर कोर एरियाज ऑफ कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इस पे हम लोग एक्सपर्ट्स होते हैं। देन फाइनेंशियल एनालिसिस रिव्यू एंड रिपोर्टिंग, फाइनेंशियल एंड कॉस्ट ऑडिट, बिजनेस इनकॉर्पोरेशंस, क्योंकि एसईसीपी से इन्वॉल्व है, एसईसीपी हम कॉर्पोरेट लॉस को पढ़ चुके हैं, तो वी कैन प्रोवाइड दिस सर्विस। देन फाइनेंशियल सर्विस सिस्टम्स एंड ईआरपीस, तो ये वो स्किल है जो कि आपने गेन करना होता है। आईसीएमए में चूंकि बेसिक तो नॉलेज दिया जाता है, क्विक बुक्स या इस तरह के सिस्टम के बारे में पढ़ाया जाता है, लेकिन अदरवाइज आपने ये स्किल, अगर आप ये सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं तो ये गेन करना है। देन देर इज अ वेरी ब्रॉड एरिया विच इज मैनेजमेंट कंसल्टिंग, और मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का बहुत बड़ा एरिया है। एंड व्हेन यू से दैट यू आर अ मैनेजमेंट कंसल्टेंट, तो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी किसी खास एरिया में आप कर सकते हैं, इट्स अ वेरी वास्ट एरिया, और इसके लिए बहुत बड़ी बड़ी दुनिया की कंसल्टिंग फर्म्स हैं जो ये प्रोवाइड कर रही होती हैं सर्विसेज। देन ऑब्वियसली व्हेन यू हैव नॉलेज, यू हैव स्किल्स, देन यू कैन ट्रेन योर क्लाइंट्स, तो ये एक एरिया भी ऐसा है कि ट्रेनिंग्स एंड डेवलपमेंट का काम भी आप कर सकते हैं। तो ये ब्रॉड मैंने एज अ मैनेजमेंट अकाउंटेंट मैंने देखा कि ये वो एरियाज है जिसपे आप लोग काम कर सकते हैं, और ये आपकी कोर कॉम्पिटेंसीज हैं। देन सर फर्स्ट ऑफ ऑल इज अपॉर्चुनिटी रैशनल, के क्यों अपॉर्चुनिटी एग्जिस्ट करती है, व्हाई डू यू फील दैट यू शुड स्टार्ट योर कैरियर एज अ कंसल्टेंट। तो आपको अंदाजा है कि बिजनेसेस की प्रॉफिटेबिलिटी लो हो रही है ड्यू टू मैनी रीजंस, यहाँ पे इकोनॉमिक इश्यूज हैं, बहुत सारी और प्रॉब्लम्स हैं, और लॉसेस लोगों को हो रहे हैं, आपकी करेंसी डीवैल्यू हो रही है, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से बिजनेसेस की प्रॉफिटेबिलिटी कम है। तो हेयर कम्स एन अपॉर्चुनिटी कि आप उनको बताएं कि कॉस्ट कटिंग कैसे की जा सकती है, एफिशिएंसी कैसे बढ़ाई जा सकती है। देन कंप्लायंस रिक्वायरमेंट्स बाय रेगुलेटर्स, तो रेगुलेटर्स जो जैसे एफबीआर है, एसईसीपी है और बाकी रेगुलेटर्स हैं, उनकी कंप्लायंस रिक्वायरमेंट्स ओवर द पीरियड इंक्रीज हुई हैं और दे आर इंक्रीजिंग डे बाय डे। तो इसलिए बिजनेसमैन के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो खुद इन कंप्लायंसेस को मीट कर सके, तो आपकी फिर नीड पड़ती है एज अ कंसल्टेंट। देन इंक्रीज रिक्वायरमेंट ऑफ डॉक्यूमेंटेशन, ओब्वियसली डॉक्यूमेंटेशन अकाउंट्स हो गए आपके, आपकी बैकअप पे जितने भी डॉक्यूमेंटेशन बनती है उसकी रिक्वायरमेंट इंक्रीज हुई है, तो स्मॉल बिजनेसेस या मीडियम बिजनेसेस के लिए डिफिकल्ट होता है, और इवन जो बिग बिजनेसेस हैं उनके लिए भी ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। देन टैक्स प्रॉब्लम्स हैं बिजनेस कम्युनिटी के, उस वो भी एक रीजन है कि यू शुड बी अ कंसल्टेंट। नमाज का टाइम नज़दीक हो रहा है, इसलिए मैं जस्ट इन दो तीन पॉइंट्स को पढ़ के देन विल हैव अ ब्रेक। इंक्रीज अवेयरनेस ऑफ द बिजनेसेस टू इनकॉर्पोरेट बिजनेसेस, अब लोग फॉर्मल बिजनेस सेटअप में आना चाहते हैं तो वो अपने आप को इनकॉर्पोरेट करना चाहते हैं। देन रेगुलेटरी प्रेशर्स हैं, बहुत सारे रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिनको आप एज अ कंसल्टेंट जो क्लाइंट के भी आप पे मीट कर सकते हैं। देन बिजनेसेस को बहुत सारे इश्यूज फेस करने पड़ते हैं ताकि वो अपना बिजनेस अच्छे तरीके से चला सकें और अपने बिजनेस डिसीजंस इन्फॉर्म डिसीजंस ले सकें, तो ओबियसली वहाँ आपकी हेल्प की ज़रूरत पेश आती है। तो यहाँ पे हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं नमाज के लिए, और उसके बाद इंशाल्लाह विल गेट बैक और यहीं से आगे हम चलेंगे। तो ब्रेक से पहले हम डिस्कस कर रहे थे कि व्हाई देयर इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर यू, और देयर इशा जरूरत रहती है मूविंग फॉरवर्ड। सक्सेसफुल एंटरप्रेनर्स के लिए क्या जरूरी है, उनके पास कुछ स्किल्स होना बड़ा जरूरी है। सबसे पहले तो यह है कि उसके उनके अंदर कुछ पर्सनल एट्रीब्यूट्स उनके ऐसे होने चाहिए, जैसे प्लीजिंग पर्सनैलिटी हो गया, या दूसरों के साथ अच्छे कंफर्टेबल वे में बात करने वाले, कन्विंसिंग एट्रीब्यूट उनके अंदर के पावर्स हैं, तो ये एडिशनल बेनिफिट्स हैं। फिर मैनेजरियल कैपेसिटीज भी, कॉम्पिटेंसीज उनके अंदर होनी चाहिए कि उन्होंने नॉट ओनली के फाइनेंशियल मैनेजमेंट करनी है बल्कि अपनी एडमिनिस्ट्रेशन
ऑफिस मैनेजमेंट, एचआर मैनेजमेंट और इस तरह की सारे स्किल्स उनके अंदर होना जरूरी है बीइंग अ कंसल्टेंट। और फिर टेक्निकल स्किल्स ऑब्वियसली, जो सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हैं यू शुड बी एन एक्सपर्ट ऑफ दोज सर्विसेज। देन व्हाट इज द प्रीरिक्विजिट इफ यू फाइनली थॉट दैट यू कैन स्टार्ट योर ओन बिजनेस एज अ कंसल्टेंट? तो फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि आप ICMA के प्लेटफॉर्म से प्रैक्टिस स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो यू शुड बी अ मेंबर ऑफ ICMA पाकिस्तान। और देन आपके पास एक सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस होना भी जरूरी है। और एक साहब अभी क्वेश्चन भी कर रहे थे कि कब आप सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस ले सकते हैं। तो ICMA के मेंबर होना जरूरी है और उसके साथ सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, अगर आप फील करते हैं कि आपके अंदर कोर कॉम्पिटेंस है तो आई रिकमेंड कि आपके पास अगर किसी फॉर्म के अंदर कोई आपने कुछ अर्सा काम किया है, चाहे वो CA फॉर्म है या CMA फॉर्म है, तो इट इज एडवाइजेबल कि ये बेटर है। और ICMA में जैसे हमने रिकमेंड किया था कि नई प्रैक्टिस स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा एक हमने कोर्स भी डिजाइन किया था, आई डोंट नो कि वो स्टार्ट अब एट द एंड जो है वो इसका जवाब रिक्वायरमेंट ऑफ फर्म रजिस्ट्रेशन विद ICMA पाकिस्तान। तो COP लेने के बाद आपने जो फर्म का नाम रखा है उस फर्म को आपने ICMA के साथ रजिस्टर करना है। और एक ऑप्शनल जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि आपकी फर्म अगर क्वालिटी अशोर्ड हो जाए ICMA से, QCR अगर आप अपना करवा लें तो लोगों का ट्रस्ट लेवल मजीद बेहतर हो सकता है। इट्स नॉट मैंडेटरी, लेकिन ये है कि बहुत सारी जगहों पे QCR रेटेड फॉर्म्स रिक्वायर्ड होती हैं, तो वो अगर आप ये करवा लेंगे तो बेहतर होगा। अब हम जरा क्विकली डिस्कस करेंगे कौन से एरियाज हैं जिसमें आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। दीज आर सम ऑफ द एरियाज। आप इसके अलावा भी अपने एरियाज सेलेक्ट कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर ओन पर्सनल स्किल्स एंड योर कम्फर्ट एरियाज, जहाँ पे आप कंफर्टेबली अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। आजकल यूजुअली जो मैनेजमेंट कंसल्टेंट्स हैं वो टैक्स सर्विसेज जरूर दे रहे होते हैं, कुछ हैं जो नहीं भी दे रहे लेकिन दे रहे होते हैं। तो ये एक डिटेल्ड सर्विस है, टैक्स एडवाइस टू योर कस्टमर्स। फिर उसके बाद फाइलिंग रिक्वायरमेंट्स हैं, चाहे वो एनुअल इनकम टैक्स रिटर्न्स हों, सेल टैक्स रिटर्न्स हों, विदहोल्डिंग स्टेटमेंट्स हों या अदर फाइलिंग्स जो हैं, वो फाइलिंग की सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हैं। टैक्स लॉस के मुताबिक रिकॉर्ड कीपिंग, जो अकाउंट्स आप मेंटेन करने हैं, रिकॉर्ड्स मेंटेन करने हैं एज पर इनकम टैक्स लॉस, सेल टैक्स लॉस। और फिर ये है कि क्लाइंट की रिप्रेजेंटेशन टैक्स डिपार्टमेंट्स में, कोई नोटिस आता है तो आप रिप्रेजेंट होंगे ऑन बिहाफ ऑफ योर क्लाइंट। और देन असिस्टिंग असिस्टेंस ड्यूरिंग टैक्स ऑडिट्स, तो कई दफ़ा टैक्स ऑडिट्स चल रहे होते हैं तो क्लाइंट कहता है कि जी बीइंग अ कंसल्टेंट आप हमें रिप्रेजेंट करें और उनकी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करें, तो आप ये सर्विस भी दे सकते हैं। और अपील केसेस में आप अपील सर्विसेज भी दे सकते हैं, चाहे वो कमिश्नर अपील के लेवल पे हों या आपकी जो ट्रिब्यूनल लेवल पे। देन रिफंड्स के क्लेम्स को आप प्रोसेस करवा सकते हैं, एग्जेम्पशंस दिलवा सकते हैं जहां प्रोवाइडेड है इनकम टैक्स लॉ में, सेल टैक्स लॉ में। और देन टैक्स अप्रूवल्स, जैसे INGO के केस में टैक्स अप्रूवल्स की जरूरत होती है, इसी तरह जो NGO सेक्टर है उसमें जरूरत होती है। और इस तरह की कोई और अगर अप्रूवल्स हैं, एग्जेम्पशंस हैं, ये सर्विसेज भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। देन कॉर्पोरेट लॉस की आप कंसल्टेंसी सर्विसेज भी दे सकते हैं, उसमें मेनली जो है वो कंपनीज एक्ट 2017 और उसमें स्टार्ट होती है इनकॉर्पोरेशन के साथ। तो आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, पब्लिक लिमिटेड कंपनीज वगैरह आप रजिस्टर करवा सकते हैं, गारंटी लिमिटेड कंपनीज को आप रजिस्टर कर सकते हैं। और देन फॉरेन कंपनीज के ब्रांच या लाइजन ऑफिस आप रजिस्टर कर सकते हैं, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप्स या NGOs जो होती है सेक्शन 42 की कंपनी, जो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है उनको आप रजिस्टर कर सकते हैं। और पार्टनरशिप फॉर्म्स भी आप रजिस्टर कर सकते हैं, हाल तो कि थोड़ा सा ऑब्सोलीट कॉन्सेप्ट है, कॉर्पोरेट लॉज की कंसल्टेंसी में ये नहीं आता, बट नेवरदलेस ये भी एक सर्विस है। देन कॉर्पोरेट फाइलिंग्स की रिक्वायरमेंट जितनी होती हैं,
एनुअल फाइलिंग हो या पीरियोडिक फाइलिंग्स हो, वो आप कर सकते हैं। ऐसी सीपी में क्लाइंट के बिहाफ पे आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और देन सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट ऑफ सब्सक्रिप्शन मनी, आजकल ये भी एक रिक्वायरमेंट है फॉर्म वन की फाइलिंग, और उसमें आप अपना एक सर्टिफिकेट देते हैं कि जो पेड अप कैपिटल है दैट हैज बीन डिपॉजिटेड इनटू द कंपनीज बैंक अकाउंट बाय द डायरेक्टर और द शेयर होल्डर। देन ऑडिट, ऑडिट जो है वो ऑब्वियसली वी हैव लिमिटेशंस इन ऑडिट, तो वो डिपेंड्स अपॉन द पेड अप कैपिटल, तो ये भी सर्विस आप दे सकते हैं। कॉस्ट ऑडिट, देयर इज नो लिमिटेशन इन कॉस्ट ऑडिट, और आप ये प्रोवाइड कर सकते हैं कॉस्ट ऑडिट सर्विस। देन कॉर्पोरेट लॉस के ऊपर आप एडवाइस भी दे सकते हैं, और फिर मर्जर्स एंड एक्विजिशन को भी आप कंसल्टेंसी दे सकते हैं, और देन बाइंडिंग अप के केसेस भी हो सकते हैं। तो ये कुछ सर्विसेज थी कॉर्पोरेट लॉस की, इसके अलावा भी सर्विसेज हो सकती हैं, बट ये कि मैं आपको एक आइडिया देना चाह रहा हूँ कि इस टाइप की सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हैं। देन हमारी फाइनेंशियल मैनेजमेंट कंसल्टिंग है, तो उसमें अकाउंटिंग सर्विसेज होती हैं या बुक कीपिंग सर्विसेज होती हैं। वो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज जो हैं वो समटाइम्स फील करती हैं कि एक एक्सपर्ट अकाउंटेंट जो है या एक्सपीरियंस क्वालिफाइड अकाउंटेंट उनके रिकॉर्ड्स मेंटेन करें, तो आप उसकी फाइनेंशियल मैनेजमेंट को संभाल सकते हैं और क्लाइंट आपको पे कर रहा होता है फॉर दैट सर्विस। देन फाइनेंशियल एडवाइस आप दे सकते हैं, और कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग की एडवाइजरी सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हैं, और फाइनेंशियल एनालिसिस, कॉस्ट एंड एफिशिएंसी एनालिसिस, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में ट्रेनिंग्स प्रोवाइड कर सकते हैं, और इसी तरह अकाउंटिंग पॉलिसीज, प्रोसीजर्स, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स वगैरह ये भी आप डेवलप करके क्लाइंट को दे सकते हैं। देन सुपरविजन ऑफ अकाउंटिंग डिपार्टमेंट ऑफ एसएमई क्लाइंट्स, तो एक तो मैंने आपको बताया था कि क्लाइंट के अकाउंट्स मेंटेन करना, और दूसरा ये है कि आप उनका पूरा अकाउंट डिपार्टमेंट जो है वो आप उसको सुपरवाइज कर रहे होते हैं, और इस सर्विस पे फिर क्लाइंट आपको पे कर रहा होता है ऑन मंथली बेसिस। देन आउटसोर्सिंग ऑफ अकाउंटिंग फंक्शन, ये भी सिमिलर सर्विस है कि आप अकाउंटिंग फंक्शन को आउटसोर्स्ड सर्विस के तौर पर भी आप चला सकते हैं फॉर योर क्लाइंट्स। देन मैंने आपसे बात की थी मैनेजमेंट कंसल्टिंग की। मैनेजमेंट कंसल्टिंग सर्विस जो होती है वो ऑर्गेनाइजेशंस की, आपके क्लाइंट्स की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए आपकी हेल्प या आपकी प्रोफेशनल जो सर्विस है उसको मैनेजमेंट कंसल्टिंग कहते हैं। इट्स अ वेरी वाइड एरिया, और इसमें अगर आप देखें तो ये स्ट्रेटेजी डेवलपमेंट, चेंज मैनेजमेंट, प्रोसेस एनालिसिस, टेक्नोलॉजी इम्प्लीमेंटेशन, ऑपरेशनल इम्प्रूवमेंट सर्विसेज, रिहेबिलिटेशन ऑफ सिक इंडस्ट्रीज, बिजनेस प्लान्स बनाना, फिजिबिलिटी स्टडीज, और इस तरह की और बहुत सारी स्टडीज हैं जो आपको यू कैन ऐड एज योर सर्विस। तो ये सारी सर्विसेज अवेलेबल हैं, इसके अलावा भी हो सकती हैं, बट यू विल सी कि जी आप क्या सर्विसेज दे सकते हैं, क्या आप इस तरह की सर्विसेज या विच ऑफ दीज सर्विसेज कैन यू प्रोवाइड। देन ऑडिट मैंने ब्रीफली जिक्र किया था, उसमें फाइनेंशियल ऑडिट है, कॉस्ट ऑडिट, इंटरनल ऑडिट, इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, रेगुलेटरी ऑडिट ऑफ टेलीकॉम कंपनीज, ये स्पेशलाइज्ड एरिया है जिसमें आप यू कैन प्रोवाइड योर सर्विसेज, और स्पेसिफिक पर्पस ऑडिट्स हैं, और सर्टिफिकेशंस अंडर प्रूडेंशियल रेगुलेशंस ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। तो फाइनेंशियल ऑडिट की हद तक यह है कि वो एट द मोमेंट वी कैन ऑडिट द क्लाइंट्स, द कंपनीज विच हैव पेड अप कैपिटल ऑफ 3 मिलियन, अप टू 3 मिलियन। उसके अलावा पार्टनरशिप फॉर्म्स का आप ऑडिट करते हैं तो उसमें कोई लिमिट नहीं है, बट कंपनीज के अंदर ये लिमिट है। देन फाइनेंशियल सिस्टम्स एंड ईआरपी सर्विसेज, तो ये जनरली तो कोर कॉम्पिटेंस नहीं होती आईसीएमए के मेंबर्स की, बट क्योंकि अकाउंटिंग आजकल मैनुअली नहीं हो रही होती बल्कि ऑन कंप्यूटर्स हो रही होती है, उसमें फाइनेंशियल सिस्टम्स या ईआरपी इस्तेमाल होते हैं, और हमारे बहुत सारे मेंबर्स जो हैं दे आर वेरी गुड इन यूजिंग दीज सिस्टम्स, और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनके पास इससे ज़्यादा कैपेबिलिटीज हैं, और दे नो द सिस्टम्स एंड दे कैन इम्प्लीमेंट दैट इन द क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन। तो अगर आपके अंदर ये कैपेबिलिटीज हैं तो यू कैन प्रोवाइड दिस सर्विस। उसमें अगर आप देखें तो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए जो जनरली क्विक बुक या सेज 50 अकाउंटिंग नॉर्मली यूज हो रहा होता है,
या बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे लोकली भी इकोनॉमिक सिस्टम डेवलप किए हुए हैं और इंटरनेशनली भी अवेलेबल है, जो कि एसएमई सेक्टर की नीड्स को कैटर कर रहे होते हैं। देन उससे थोड़ी सी बड़े मीडियम लेवल पे अगर आप जाते हैं या लार्ज स्केल ऑर्गेनाइजेशन के पास जाते हैं, तो उनके लिए ईआरपी की जरूरत होती है, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग। उसमें अगर आप देखें जो बड़े बड़े ईआरपी हैं, उसमें माइक्रोसॉफ्ट डायनेमिक्स है, ओरेकल ई बिजनेस सूट है, सैप है, और बहुत सारे और भी सिस्टम्स हैं। तो फाइनेंशियल सिस्टम के साथ साथ बहुत सारे और सिस्टम भी हैं, जैसे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर जो है कुछ कुछ और सिस्टम भी यूज हो रहे होते हैं, जैसे टीम मैनेजमेंट के सॉल्यूशंस होते हैं, मीटिंग्स के सॉल्यूशंस होते हैं, और उसके अलावा हम अलग से डिस्कस करेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की भी कुछ इम्प्लीमेंटेशंस आप कर सकते हैं। देन ट्रेनिंग्स एंड डेवलपमेंट की अगर हम बात करें, तो आपने ये खुद डिसाइड करना है कि आर यू गुड एट स्पीकिंग, आपके अंदर ये स्किल्स हैं, आप कन्विंसिंग स्किल्स आपके अंदर हैं, अच्छा कम्युनिकेट कर सकते हैं, और कौन कौन से एरियाज में कर सकते हैं। तो देन आपने फिर देखना है कि अगर आप अकाउंटिंग के कोर एरियाज में आप ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकते हैं, फाइनेंशियल एनालिसिस एंड रिपोर्टिंग के ऊपर, या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की ट्रेनिंग जैसे फाइनेंशियल मॉडलिंग, बेसिक लेवल की एक्सेल, इंटरमीडिएट या एडवांस लेवल एक्सेल, वट एवर यूर स्किल्स आर, तो आप ये प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके अलावा बहुत सारे एरियाज हैं जिसमें आप ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकते हैं, दिस डिपेंड्स कि आपके अंदर कौन कौन सी कॉम्पिटेंसीज अवेलेबल हैं। उसके अलावा अगर आप देखें तो कुछ और एरियाज हैं जहां पे आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा था कि फॉरेन कंपनीज का जब ब्रांच ऑफिस बनता है या लाइजन ऑफिस बनता है, तो उसके लिए बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की अप्रूवल की जरूरत होती है, तो ये भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं सर्विसेज। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल की लाइसेंसिंग के लिए आप कर सकते हैं काम, या जो इलेक्ट्रिक पावर कंपनीज हैं उनकी यूनिफॉर्म अकाउंटिंग की जो रिक्वायरमेंट है बाय नेपरा, वो भी आप इफ यू आर कॉम्पिटेंट इन दैट एरिया, तो आप वो भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो छोटे छोटे बाकी एरियाज हैं, किसी को पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड में रजिस्टर होना है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स में होना है, वगैरह वगैरह, तो यू कैन प्रोवाइड दिस सर्विस एज वेल। और उसके बाद ड्राफ्टिंग कॉन्ट्रैक्ट्स, जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट्स एटसेट्रा, नेगोशिएशंस में आप हेल्प कर सकते हैं, जॉइंट वेंचर्स में आप हेल्प कर सकते हैं, स्टॉक टेकिंग या फिक्स एसेट्स की वेरिफिकेशन, होल्डिंग ट्रैकिंग वगैरह में आप काम कर सकते हैं, पेरोल मैनेजमेंट सर्विसेज या एचआर सर्विसेज की आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। और अगर आप यही सर्विसेज फ्रीलांसर के तौर पर यूज करना चाहें, देना चाहें, तो डिफरेंट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ पे आप यू कैन रजिस्टर योर सेल्फ, और ये सर्विसेज जो आप समझते हैं कि आपके अंदर ये स्किल्स हैं, तो आप ये सर्विसेज ऑनलाइन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। देन बहुत सारी जो अकाउंटिंग फॉर्म्स हैं, उन्होंने आईटी टीम्स भी रखी होती हैं, तो उसमें आईटी सॉल्यूशंस भी हो सकते हैं, दो के ये कोर एरिया नहीं है मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स का। अच्छा, अब ये तो हो गया बैकग्राउंड के क्या क्या आप कर सकते हैं, और एक थोड़ा सा आपको ये आइडिया हो गया कि इनमें से कौन कौन से एरियाज हैं जिसमें मैं जा सकता हूँ। तो इसके बाद अगर आप भी स्टिल थिंक करते हैं कि यू कैन स्टार्ट योर ओन कंसल्टिंग बिजनेस, तो फिर आपको क्या करना है। सबसे पहले तो ये है कि स्वॉट एनालिसिस करना है, अपनी स्ट्रेंथ्स देखनी है कि मेरे कौन कौन से एरियाज हैं जिसमें मैं बहुत अच्छा हूँ, मेरे अंदर कौन कौन से स्किल्स हैं, मेरे अंदर कौन कौन सी ऐसी करेक्टरिस्टिक्स हैं कि जिनकी वजह से मैं बिजनेस में सक्सेसफुल हो सकता हूँ। अब उसमें स्ट्रेंथ्स आपकी कम्युनिकेशन भी हो सकती है, आपकी कोर कॉम्पिटेंसीज इन डिफरेंट एरियाज हो सकती हैं। इसी तरह आपने ये देखना है कि जो स्ट्रेंथ्स होती हैं उनको आपने कैपिटलाइज करना होता है, उनको यूज करना होता है कि यार इसकी बेसिस पे मैंने कामयाब होना है। जब जो आपकी वीकनेसेस हैं, डब्ल्यू वीकनेसेस जो हैं, उनको आपने या तो ओवरकम करना होता है, तो कोई कोई एरिया आपका वीक है, आप उस एरिया में ट्रेनिंग ले सकते हैं, अपनी कॉम्पिटेंस बढ़ा सकते हैं, या अगर नहीं हो सकता तो फिर आप उसको अवॉइड करते हैं, अपनी वीक एरियाज को बचते हुए आप कहते हैं ना आउट, अगर बाहर की बॉल अगर आ रही हो तो उसको छोड़ देना बेहतर होता है, इंस्टेड के पंगा करके कीपर को कैच दिलवा दें। देन अपॉर्चुनिटीज पे आपकी नजर होनी चाहिए कि कौन कौन सी मार्केट में अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं, और बेस्ड ऑन दोज अपॉर्चुनिटीज आप डिसाइड करेंगे कि मैं ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता हूँ
इन सर्विसेज की एनफ मार्केट अवेलेबल है. देन देर आर सर्टन थ्रेट्स, उन थ्रेट्स को भी आपने अवॉइड करना होता है. तो थ्रेट ये हो सकती है कि जी कोई चीज़ ऑब्सोलीट हो रही है तो आप वो सर्विस प्रोवाइड करना शुरू कर देते हैं, पता चले आपने स्टार्ट किया और वो ऑब्सोलीट हो गई. देन आपने अपनी शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी है. शॉर्ट टर्म में ये तो इमीडिएटली हमने ऑफिस एस्टेब्लिश करना है, उसके लिए कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है, लैपटॉप की ज़रूरत है, मोबाइल कौन सा होना चाहिए वगैरह वगैरह, ऑफिस कहाँ पे होना चाहिए, ये प्लानिंग. और लॉन्ग टर्म में ये है कि मैंने 5 साल बाद जो है ना वो क्या क्या करना है, या ओवर द पीरियड मैंने कौन सी सर्विसेज ऐड करनी है. देन आप अपना एक बजट बनाएंगे, रेवेन्यू एक्सपेक्टेशंस आपकी होंगी, मार्केट एनालिसिस आप करेंगे, कितने लोग हैं मार्केट में, क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं एंड व्हाट दे आर गेटिंग, क्या वो सक्सेसफुल हैं, कितने सक्सेसफुल हैं, कितने नहीं है. और देन आपने ये देखना है कि वेदर यू विल फ्लाई अलोन या किसी के साथ पार्टनरशिप में आप काम करना चाहते हैं. फिर एक होता है स्पेशलाइजेशन या जनरलाइजेशन. स्पेशलाइजेशन ये है कि आप कह रहे हैं मैं इस चीज़ का एक्सपर्ट हूँ, टैक्स सर्विसेज का एक्सपर्ट हूँ, तो आई विल प्रोवाइड ओनली टैक्स सर्विसेज, तो ये स्पेशलाइज्ड एरियाज होते हैं. तो अदरवाइज जो जनरलाइजेशन है उसमें यह है कि यू पिक अप अ नंबर ऑफ सर्विसेज के यार मैं ये भी देता हूँ, ये भी सर्विस देता हूँ, तो दिस यू हैव टू डिसाइड. अपने अपने बेनिफिट्स हैं, स्पेशलाइजेशन के अपने बेनिफिट्स हैं, जनरलाइजेशन के भी अपने बेनिफिट्स हैं, और ड्रॉबैक्स भी दोनों के अपने अपने. फिर ये है कि आपने देखना ऑफिस लोकेशन क्या होनी चाहिए, कितनी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, कौन कौन सी फैसिलिटीज रिक्वायर्ड होंगी इसमें, इंटरनेट कनेक्शन हो गया, आपकी यूटिलिटीज, लैपटॉप हो गया, कंप्यूटर्स कितने ज़रूरत हैं, फर्नीचर एंड फिक्सेस की क्या ज़रूरत है वगैरह वगैरह, तो आपने ये खुद डिसाइड करना है. देन आपने अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी देखनी है कि मैंने अपनी सर्विसेज को मार्केट कैसे करना है. और देन ह्यूमन कैपिटल रिक्वायरमेंट्स, कितने लोगों की आपकी ज़रूरत पड़ सकती है इन द बिगनिंग, और लेटर ऑन जो जो ये ग्रो करता है तो देन कितने एचआर की ज़रूरत आपको पड़ सकती है. फिर कौन कौन सी बुक्स एंड रिसोर्सेज आपको ज़रूरत होंगी, मैंने टैक्सेशन की बुक्स, इनकम टैक्स की बुक चाहिए, सेल टैक्स की चाहिए, कंपनी लॉ चाहिए आपको वगैरह वगैरह, या बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं आजकल, तो ये आपने डिसाइड करना है. देन ओबियसली यू विल डिस्कस विद योर फैमिली, और आप ये देखेंगे कि वेदर आपकी फैमिली आपको सपोर्ट कर रही है या नहीं कर रही. और फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स ओवर द नेक्स्ट ईयर, तो आपने देखना है कि मैं कितने पीरियड में जो ब्रेक इवन क्रॉस कर दूंगा, और उस ब्रेक इवन के पहुंचने तक के जो एक्सपेंसेस हैं वो आप कैसे मीट अप करेंगे, आपके ऑफिस के एज वेल एज योर पर्सनल. क्योंकि आप जाहिर है अगर कहीं जॉब कर रहे हैं, जॉब छोड़ के अगर आप बिजनेस में आए हैं, तो देन यू विल सी के अगर 6 महीनों में मैं ब्रेक इवन पे पहुंचता हूं, तो 6 महीने की कॉस्ट में कैसे पूरी करूंगा. देन एसेंस ऑफ कंसल्टिंग, वो क्वालिटी है सबसे पहले, टॉप क्वालिटी सर्विसेज. आपको कोई क्लाइंट आता है आपके पास, कोई सर्विस आपसे लेना चाहता है, आपसे कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो देन डिलीवर अप टू यूर बेस्ट. तो ये क्वालिटी, अगर टॉप क्वालिटी सर्विसेज आप देंगे तो आपको रेफरेंस भी आएंगे इन्हीं क्लाइंट्स की तरफ से. और मैं बार दफा देख रहा होता हूँ कि ऐसे ऐसे लोगों से रेफरेंस आ रहे होते हैं जहाँ से हम एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे होते. तो ये आपकी मार्केटिंग होती है, क्वालिटी इज वन ऑफ द कंपोनेंट ऑफ योर मार्केटिंग स्ट्रेटेजी. और फिर ओबियसली आपका एक ब्रांड बनता है इस क्वालिटी से. देन टाइम मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि आपने टाइम का ख्याल रखना है, और ओबियसली टाइम इज मनी. तो आपने एक काम अगर 2 घंटे में कंप्लीट करना है, इट शुड बी डिलीवर्ड इन 2 आवर्स. जिसको 2 दिन लगने उसको 2 ही दिन लगने चाहिए. फिर ऑब्वियसली यू कैन नॉट डू एवरीथिंग योरसेल्फ, और आपने डेलीगेशन भी करनी है. तो डेलीगेशन विद सुपरविजन होनी चाहिए, कि आप क्लोज आई रखें, तो जो आपके सबॉर्डिनेट्स काम कर रहे हैं वो ठीक काम कर रहे हैं और आप उसको रिव्यू कर रहे हैं प्रॉपरली. फिर देन इसी में आ जाता है कि आप अपने सबॉर्डिनेट्स की ट्रेनिंग करें, उसको इस काबिल बनाएं कि वो आपको मिनिमम सुपरविजन की जरूरत पड़े. जितना आप फ्री होंगे आप फोकस कर सकेंगे अपने बिजनेस के ऊपर, और जो लोगों से मिलना, क्लाइंट से मिलना, मार्केट करना, इन चीज़ों पे आप ज़्यादा फोकस कर सकेंगे. देन कंटिन्यूसली अपडेट एंड अपग्रेड योर नॉलेज एंड स्किल्स. ओबियसली जिस वक्त आप प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं आपका एक स्किल लेवल होता है. देन आप ओबियसली इन लॉज में भी चेंजेस आती रहती हैं, और डूइंग बिजनेस के डिफरेंट मॉडल्स सामने आते रहते हैं, क्योंकि दिस इज एन एरा ऑफ चेंज, और हमेशा चेंज जो है वो कॉन्स्टेंट होती है. तो आपने देखना है कि इन हालात में, आजकल के दौर में, दुनिया में क्या सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं और आप क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं.
और फिर आपको पता होना चाहिए कि आपको पर आवर कॉस्ट क्या पड़ रही है। ये फिर एक लंबा टॉपिक है कि कॉस्ट में शामिल क्या क्या है। एक तो आपकी एडमिन कॉस्ट है, ऑफिस कॉस्ट है, देन जो आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी कॉस्ट है, और आप अपनी एफर्ट की भी एक मिनिमम कॉस्ट आप लगाते हैं कि जो आपको मिलनी चाहिए पर आवर, नोइंग ताकि आपकी प्राइसिंग गलत ना हो। नोइंग इम्पॉर्टेंट डेडलाइंस एंड कम्युनिकेशन टू क्लाइंट, आपको पता होना चाहिए कि कब कब क्या क्या डेडलाइंस हैं। इनकम टैक्स की रिटर्न कब फाइल करनी है, मंथली फाइलिंग कब कब होनी है, क्वार्टरली फाइलिंग कब होनी है, एसईसीबी की रिटर्न्स कब फाइल होनी है, और क्लाइंट को इन्फॉर्म रखें इसमें कि आने वाली डेडलाइन ये है, सो दैट कि आप मिस ना कर दें। देन नॉलेज गेन करना, ओबियसली मैंने ऊपर भी बात की कि स्किल्स और नॉलेज को हमेशा अपडेट रखना चाहिए। फिर क्लाइंट फॉलो अप और पीरियोडिक विजिट्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। कि क्लाइंट एक दफ़ा एक सर्विस आपसे लेकर गया, देन वो पता चला जी वो आप की सर्विस से सेटिस्फाई नहीं हुआ और वो किसी और के पास चला गया, तो आप उसको विजिट करेंगे, कहीं कोई कमी बेशी है उसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं या उसको इम्प्रूव कर सकते हैं फॉर फ्यूचर। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू गेट इन टच विद द क्लाइंट और पीरियोडिक विजिट्स करें, चाय का कप पिए, कभी क्लाइंट को बुलाएं अपने पास और आप उसको चाय का कप पिलाएं या खाने पे इकट्ठे करें, और हमेशा कॉन्ट्रैक्ट इन राइटिंग करें। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ताकि रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी क्लियर हों और उसके साथ साथ आपको ये भी पता हो कि क्या टर्म्स एंड कंडीशंस डिफाइन हुई हैं और हमने क्या सर्विस डिलीवर करनी है और उसकी पेमेंट कब कब और कैसे आएगी और कितनी होगी। और देन कीप एन आई ऑन न्यू रिक्वायरमेंट्स एंड सर्विसेज बीइंग डिलीवर्ड बाय अदर्स, देखते रहें आपके कंपटीटर्स क्या सर्विसेज दे रही हैं, अराउंड द ग्लोब क्या चेंजेस आ रही हैं, दुनिया क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, और उसमें आप क्या कर सकते हैं। कैन यू प्रोवाइड सम ऑफ द सर्विसेज विच यू आर करेंटली नॉट प्रोवाइडिंग, कैन यू एलिमिनेट सम ऑफ द सर्विस विच इज नॉट पेइंग यू, या जिसकी वर्थ अब उतनी नहीं रही। तो ये सारी चीज़ें आपने डिसाइड करना है ओवर द पीरियड। दैट्स वाई मैंने आपको कहा था कि बहुत सारे आपको बड़ा डायनेमिक होना पड़ता है, आपके स्किल्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, कि आपके मैनेजरियल स्किल बड़े अच्छे होने चाहिए, बिकॉज यू हैव टू मैनेज सो मैनी थिंग्स। फिर नॉलेज रिसोर्सेस, अगर आप देखें तो ऑनलाइन आईसीएमए की वेबसाइट पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको हेल्प कर सकती हैं। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ अकाउंटेंट की वेबसाइट को आप सब्सक्राइब कर लें और वहाँ पर रजिस्टर हो जाएं, और उसमें एसएमपी का एरिया, स्मॉल एंड मीडियम प्रैक्टिसेस का एरिया है, जहाँ पे आपको नई रिसर्च मिलेगी, नए रिसोर्सेज मिलेंगे, नए आर्टिकल्स मिलेंगे, वो आप स्टडी कर सकते हैं। एफबीआर की वेबसाइट्स पे नोटिफिकेशंस आते हैं, एसआरओज आते हैं, लॉस वहाँ मौजूद हैं और नई अपडेट्स वहाँ पे आती रहती हैं, तो आप उसको कंस्टेंटली विजिट किया करें। एससीसीपी में भी इसी तरह आप फ्रीक्वेंटली विजिट किया करें। टेक्निकल अपडेट्स बाय आईसीएमए पाकिस्तान, तो टेक्निकल सपोर्ट एंड प्रैक्टिस डेवलपमेंट कमेटी पिछले मेरा ख्याल है 12 सालों से टेक्निकल अपडेट्स प्रोवाइड कर रही है टू द मेंबर्स, और ये एक अच्छा रिसोर्स है, आपको आपकी डेस्कटॉप के ऊपर इंफॉर्मेशन मिल जाती है। देन कुछ बिजनेस ग्रुप्स हैं, जैसे व्हाट्सएप ग्रुप्स, जिसमें आपके टैक्सेशन के ग्रुप्स हैं, आप अपने क्लाइंट्स के ग्रुप्स भी बना सकते हैं और वहाँ पे आप अपनी इंफॉर्मेशन क्लाइंट्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और देन ओबियसली आपके, इफ़ यू आर जस्ट स्टार्टिंग योर बिजनेस, तो आप अपने सीनियर लोगों से मुलाकात करें, उनसे गाइडेंस लें, आप उनके साथ डिस्कशंस करें, तो दैट विल आल्सो हेल्प। और देन बुक्स की मैंने आपसे बात की थी, तो इन बुक्स को भी आप पढ़ें और कोशिश करें कि ऐसी बुक्स हों जो कि आजकल सर्विस अवेलेबल है मंथली, वो आके रिप्लेस कर जाते हैं और अपडेट कर देते हैं। और देन बिजनेस एंड इकोनॉमिक न्यूज़ एंड अपडेट्स वट एवर, इसकी कोई लिमिट नहीं है, बेशुमार आपकी जो पसंद के इकोनॉमिक न्यूज़ हैं, इकोनॉमिक आर्टिकल्स हैं, उनको आप स्टडी कर सकते हैं। बट यह कि ये मैं आपको एक आइडिया दे रहा था कि इस तरह के में आप अपने रिसोर्सेज फाइंड आउट कर सकते हैं जो आपको हेल्प करेंगे आपकी कंसल्टेंसी में। देन बिजनेस डेवलपमेंट बहुत बड़ा एरिया है, और ओबियसली देर आर मॉडर्न वेज टू डू बिजनेस डेवलपमेंट या मार्केटिंग। तो सबसे पहले तो ये आकर आपकी प्रोफाइल होनी चाहिए, फिर अच्छी सी प्रोफाइल एक होनी चाहिए, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन होनी चाहिए, आपकी एक वेबसाइट होनी चाहिए, बिजनेस कार्ड्स होने चाहिए, तो आजकल ई कार्ड्स भी होते हैं, और देन फेसबुक का पेज आप बनाएं, लिंक्डइन पे अपनी कंपनी पेज बनाएं, अपना ग्रुप बनाएं, और अपने
अपने कॉन्टैक्ट्स को लिस्ट डाउन करें कि उनमें से कौन कौन से कॉन्टैक्ट्स हैं जो आपके क्लाइंट्स बन सकते हैं या जो आपको रेफर कर सकते हैं किसी जगह पे, और देन उनसे कॉन्टैक्ट करें, ईमेल्स करें, उनको कॉल करें और अपनी प्रोफाइल सेंड करें, देन आप विजिट करें, पर्सनल विजिट्स करें ऐसे लोगों को जो आपके लिए पोटेंशियल क्लाइंट्स हो सकते हैं। देन एक बिजनेस कलेब्रेशंस होती हैं, इसमें एक तो विद इन प्रोफेशन होती हैं कलेब्रेशंस, मतलब अकाउंटिंग फर्म दूसरी अकाउंटिंग फर्म को दे सकती है, उनके साथ कलेबरेट कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल एक कराची की फर्म है और इस्लामाबाद की फर्म आपस में कलेबरेट करते हैं, इस्लामाबाद की फर्म जब कराची में कोई उसको काम होगा तो वो कराची की फर्म उसको हेल्प कर सकती है। इसमें फॉर्मल पार्टनरशिप भी हो सकती है या एक लूज कलेबरेशन हो सकती है, और इसी तरह एक इंटरनेशनल कलेबरेशन भी आप ट्राई कर सकते हैं, और एक अक्रॉस द प्रोफेशंस भी हो सकती है। फॉर एग्जांपल आपकी कंसल्टिंग सर्विसेज जो हैं वो तो आपकी ये एरियाज हैं जो मैंने डिस्कस किए, नॉर्मली यही होते हैं, बट अगर आपको कोई ऐसी सर्विस मिलती है जिसमें आपको एक टेक्निकल सर्विस, जैसे हमने पीटीसीएल का प्रोवाइड किया तो उसमें एक कॉस्टिंग थी और उसके बाद कुछ टेक्निकल एरियाज थे, तो वी गॉट अ पार्टनरशिप विद अ फॉरेन कंसल्टिंग ऑर्गेनाइजेशन और उनके साथ मिलकर टेक्निकल एरियाज उन्होंने देखे थे, कॉस्टिंग को बाकी एरियाज हमने देखे, तो इस तरह ये प्रोजेक्ट कलेब्रेशन भी हो सकती है। देन सी न्यूज़पेपर्स, अब ऑनलाइन भी न्यूज़पेपर अवेलेबल हैं, बहुत सारे एड्स आते हैं कंसल्टेंसी के, और इसमें पेपरा की वेबसाइट है या आपकी प्रोविंशियल जो प्रोक्योरमेंट एजेंसीज है उनके भी हो सकते हैं, और कुछ यूएन के एजेंसीज, यूएसएड और इस तरह की और ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे अपॉर्चुनिटीज अनाउंस होती हैं, तो आप वहाँ पे भी फ्रीक्वेंटली देखा करें। कुछ साइट्स को जरूरी है कि डेली देखा जाए, कुछ को आप वीकली भी देख लेंगे तो इट्स ओके। देन फिर ये है कि जी जहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी नज़र आती है तो वहाँ पे अगर वो कहते हैं एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन दे तो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट दे तो आप यूआई वहाँ प्रोवाइड करेंगे, अगर कोई कहता है प्रपोजल दे तो आप प्रपोजल देंगे वहाँ पे। तो ये आपने डेडलाइंस का ख्याल रखना है और प्रपोजल आपने अच्छे टेम्पलेट्स बना के खूबसूरत सी प्रपोजल आप सेंड करें हर दफ़ा। और देन क्वालिटी, मैंने आपको पहले कहा था कि आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में क्वालिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करेंगे तो ये आपकी इटसेल्फ मार्केटिंग होगी। और देन आप फॉर्मली कहें अपने क्लाइंट्स को कि यार फर्दर क्लाइंट्स भी हमें रेफर करें। फिर आजकल सोशल मीडिया मार्केटिंग होती है, आप वो ट्राई कर सकते हैं, पेड मार्केटिंग आप कर सकते हैं, ये बड़ी हेल्पफुल है आजकल के दौर में। तो ये मैं क्विकली मैंने कवर किया, इट्स अ वेरी वाइड एरिया, वाइड क्योंकि पूरे बिजनेस को डिस्कस करना होता है, तो टाइम लिमिटेशन की वजह से मैंने आपको कुछ एरियाज के बारे में बताया, एक आइडिया आपको आई होप के मिल गया होगा। इंशाल्लाह आने वाले मंसूर साहब आ रहे हैं, वो कुछ एरियाज आपसे डिस्कस करेंगे, कुछ नए आइडियाज आपको देंगे। तो दिस इज एन ऑनगोइंग एरिया, इसमें आप यू कीप ऑन थिंकिंग ऑन इट, यू कीप ऑन डिस्कसिंग विद यूर सेल्फ एंड यूर कलीग्स, तो यू विल गेट आइडियाज। आज हम 22 साल 24 साल के बाद भी आज हम डिस्कस कर रहे होते हैं कि यार व्हाट आर द न्यू एरियाज वेयर वी कैन स्टार्ट वर्किंग, तो दिस विल कंटिन्यू, लेकिन ये कि इनिशियली आपको कुछ आइडिया होना जरूरी है। कंसल्टिंग बहुत चैलेंजिंग एरिया है, अच्छा एरिया है, आप यू विल लर्न अ लॉट, यू विल एक्सेल अ लॉट अगर आप अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आई होप कि ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन आंसर इंशाल्लाह मैं हाजिर हूँ। आई होप कि एंड पे हो गई या ये सर क्वेश्चंस के लिए हमारा सेपरेट सेशन है। व्हिच सिटी प्लेस इज बेस्ट फॉर, अच्छा मैं कुछ एक दो क्वेश्चंस हैं मैं उनको देख लूं। सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस के हवाले से मैंने थोड़ा सा बताया था, तो बिलाल साहब जो है ना वो प्लीज एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि इसकी एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। देन नवीद जमाल साहब कहते हैं कि जी व्हिच सिटी प्लेस इज बेस्ट फॉर फॉर्मिंग योर ओन बिजनेस, कराची, लाहौर और इस्लामाबाद, तीनों सिटीज अच्छे हैं। अगर आपकी सर्विसेज ऐसी हैं जहाँ इंडस्ट्री की जरूरत है तो फिर लाहौर और कराची ज़्यादा बेहतर हैं, और अगर आप समझते हैं सर्विस सेक्टर और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या ट्रेडिंग वगैरह के एरियाज में आप काम करना चाहते हैं तो इस्लामाबाद भी ठीक है। तो तीनों में है, डिपेंड करता है, आप अच्छे कंसल्टेंट बनेंगे तो आपको तीन जगह पर क्लाइंट्स मिलेंगे। और देन साजिद साहब कह रहे हैं जी के पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, जी बिलाल साहब आपको सेंड कर देंगे। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट ऑफ सब्सक्रिप्शन मनी इज नो मोर रिक्वायर्ड,
ठीक है, ये एक आइडिया आपको देना था, कोई चीजें अगर नहीं रिक्वायर्ड तो वो सोबिया बतूल की अटेंडेंस लगा दीजिएगा। हाउ न्यू सी एम ए फॉर्म गेट क्लाइंट्स, तो वो मैंने एंड पे थोड़ा सा एक आपको आइडिया दिया है। आजकल सोशल मीडिया मार्केटिंग इज वेरी मच इन, तो थोड़े से एक बजट के साथ आप अच्छी सोशल मीडिया कैंपेन चला सकते हैं, और फिर ऑब्वियसली आपके अपने कॉन्टैक्ट्स, आपका मूव करना क्लाइंट्स के साथ, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। कैन वी गेट दी स्लाइड्स? यस इंशाल्लाह। अशरफ साहब कहते हैं, हाय सर, एज अ फेलो मेंबर ऑफ आईसीएमए, कैन वी गेट मेंबरशिप ऑफ एनी टैक्स बार एसोसिएशन और रिप्रेजेंट एज टैक्स कंसल्टेंट? यस बिल्कुल आप कर सकते हैं, और उनकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो आप पूरी करते हैं तो वो आप उनके मेंबर बन सकते हैं। हाउ एग्जिस्टिंग सीएमए फॉर्म्स कैन सपोर्ट न्यू एंटरप्रेन्योर्स इन क्रिएटिंग अ सस्टेनेबल बिजनेस? जी, दैट्स व्हाई यू आर हेयर। मैंने एक फॉर्म स्टार्ट की थी और मेरा ऑब्जेक्टिव था कि मैं दूसरों को भी इसमें मोटिवेट करूं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने आपको बताया था 5-6 फॉर्म्स से आज अगर 200 फॉर्म्स हैं, तो इसमें थोड़ी सी मेरी कंट्रीब्यूशन भी है। मैंने कोशिश की है, जगह जगह लोगों को जाके बताया कि इस प्रोफेशन में भी आप आ सकते हैं। थैंक यू अजीम साहब, आपने प्रेजेंटेशन को पसंद किया। आमिर गुल साहब कहते हैं, हाउ अ जॉब होल्डर में स्टार्ट सॉरी बिजनेस और पैरेलल? अच्छा, दिस इज समथिंग के जिस पे मैं थोड़ी टच नहीं कर सका। नॉर्मली इट इज एडवाइजेबल कि आप फुल टाइम आए, लेकिन अगर आप पार्ट टाइम आना चाहते हैं तो उसका एक तरीका ये होता है कि आप इसी फॉर्म के साथ पार्ट टाइम आना शुरू करें। उससे आपको आइडिया भी हो जाएगा डिफरेंट सर्विसेज कैसे प्रोवाइड की जाती हैं, और व्हेन यू फील के यार नाउ यू आर अवेलेबल फुल टाइम, तो तब आप आ सकते हैं बिजनेस में। गाइडलाइन फॉर क्यूसीआरआर फॉर्म रजिस्ट्रेशन, बिलाल साहब, फॉर्म रजिस्ट्रेशन का एक सिंपल फॉर्म है, वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। क्यूसीआर की डिटेल रिक्वायरमेंट्स हैं बिलाल साहब, क्यूसीआर की सारी रिक्वायरमेंट्स और चेकलिस्ट वगैरह जो है वो अपने मेंबर्स के साथ शेयर कर दें। एक्सटर्नल ऑडिट, ये मैंने आपसे शेयर किया कि इन केस ऑफ कंपनीज एक्ट, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज अप टू द पेड अप कैपिटल ऑफ 3 मिलियन हम ऑडिट कर सकते हैं फॉर एसईसीपी पर्पस। टैक्स लॉस के पर्पस के लिए आप किसी लिमिट के बगैर ऑडिट कर सकते हैं, और कंपनीज के अलावा जो है उनके आप ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी कोई इशू नहीं है। सिबगतुल्ला साहब कहते हैं, कैन अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय मेक हिज ओन फर्म एंड गेट इट्स रजिस्टर्ड विद आईसीएमए? मेरा ख्याल है कि आईसीएमए की शायद ये लिमिटेशन है कि आप फुल टाइम रिजाइन करके आएंगे। बिलाल साहब आपको फर्दर एक्सप्लेन कर देंगे। कैन आईसीएमए मेंबर हैज डॉक्यूमेंटेशन अटेस्टेशन अथॉरिटी, सॉरी आईसीएमए मेंबर हैज डॉक्यूमेंटेशन अटेस्टेशन अथॉरिटी, मुझे समझ नहीं आई। बहरहाल अब अगर ये चाहते हैं कि अटेस्टेशन सर्विसेज आप प्रोवाइड करें, जैसे किसी ने अपनी डिग्रीज को किसी मिनिस्ट्री से कराना है, तो यू कैन सिलेक्ट योर सर्विसेज, दैट इज नॉट, देयर इज नो लिमिटेशन। फैसिलिटी ऑफ डूइंग इंटर्नशिप, यस, ये डिफरेंट फॉर्म्स जो हैं वो अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कर रही होती हैं, और यू कैन कॉन्टेक्ट विद बिलाल साहब, वो आपसे, ही इज अवेयर। थैंक यू नवीद भाई, प्लीज मार्क माई अटेंडेंस। मोहम्मद एहसन, सबकी इंशाल्लाह अटेंडेंस लग जाएगी। नुमान बॉम्बे वाला कहते हैं जी के वेरी नाइस, थैंक यू, और आमिर गुल का वंडरफुल सेशन, थैंक यू वेरी मच जी। अदील मजर कहते हैं, वाई फॉर्म्स नॉट ऑफरिंग आर्टिकल्स? दिस इज अ बिग क्वेश्चन मार्क। इसमें मैंने जब आई वॉज नेशनल काउंसिल मेंबर, तो मैंने एक इस पर एफर्ट की थी, वो डॉक्यूमेंट शायद अब भी आईसीएमए में मौजूद होंगे, लेकिन वो एक लिमिटेशन ये आ गई कि बड़ी हमारी फर्म बड़ी छोटी छोटी फर्म्स होती हैं और उनके पास अपॉर्चुनिटीज बहुत थोड़ी होती हैं, तो थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स थे, और मेरे ख्याल जो इंडक्शन हो सकती थी वो चंद एक मेंबर्स की हो सकती थी, 50, 60 की 70 की, तो फिर इसलिए हमने कहा कि ये ऐसी स्ट्रिक्ट कंप्लायंस ना डाली जाए। सर, एक्चुअली वी आर आउट ऑफ टाइम, वी कैन टेक दीस क्वेश्चंस लेटर। व्हिच प्लेसेस? अच्छा, ये तो आपका मैं कर चुका हूं ऑलरेडी। Can you hear me? के अलावा कोई, how many percent private limited companies have 3 million? ये है तो परसेंट में बहुत ज्यादा है, मेरे ख्याल अराउंड 90% आ जाते हैं इसमें, बट ये है कि टेक्निकली अगर आप देखें तो ये छोटे क्लाइंट्स होते हैं और ये अच्छा पे नहीं कर रहे होते,
जो रिमेनिंग 10% आपका क्लाइंट है वो बड़ा मीडियम एंड लार्ज ऑर्गेनाइजेशन है, वो अच्छी फी पे कर रहे होते हैं आपको। और वेटिंग फॉर योर सेमिनार। अच्छा जी, मैं अवेलेबल हूँ ऑल टाइम। मैं ये तो मुझे कहा गया कि जूम पे आया, तो मैं जूम पे आ गया। फिजिकली भी आई एम अवेलेबल। इफत, थैंक यू वेरी मच। डू वी हैव करंटली एनी प्रैक्टिसिंग फर्म्स डूइंग कंसल्टेंसी फॉर फाइनेंशियल मैनेजमेंट? सारी कर रहे हैं, ऑलमोस्ट सारी कर रहे हैं ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट की। मिस हिना इज आस्किंग समथिंग प्लीज। जी मिस हिना, एक मिनट जी, बस यस ये सर, क्लोज कर रहा हूँ मैं। टिप्स ओके। ऑन हाउ टू कन्विंस द क्लाइंट। अच्छा, ये वैसे आई थिंक देर शुड बी अ सेपरेट सेशन कि क्लाइंट के साथ कम्युनिकेशन किस तरह होनी चाहिए, कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी कैसे होनी चाहिए, और उनकी चीज़ों पर कन्विंस उसको कैसे करें। इतनी छोटी सी देर में जो है ना, वो डेट वुड नॉट बी पॉसिबल के जी आप ऑब्वियसली आपने जैसे मैंने ये सारी चीज़ें बताई, तो बी ऑनेस्ट विद द क्लाइंट, उनको सारी चीज़ें बताएं। और ऑब्वियसली मार्केट भी देखनी है कि बाकी लोग क्या ऑफर कर रहे होते हैं। सीनियर कंसल्टेंट लाइक यू प्लीज ट्रेन जूनियर कंसल्टेंट। जी मैं यही काम कर रहा हूँ 24-25 साल से। कोशिश है मेरी, काफ़ी सारे लोग यहाँ से ट्रेन होकर गए हैं, अभी भी हो रहे हैं। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत यस शुक्रिया आप लोगों का। आई थिंक आई हैव एक्सीडेड माई टाइम, तो ओवर टू यू मिस हिना। थैंक यू सो मच सर फॉर हाईलाइटिंग इंपॉर्टेंस ऑफ डूइंग योर ओन बिजनेस कंसल्टेंसी इन इस्लाम लिबरेटिंग कोर वैल्यूज ऑफ अ कंसल्टेंट एंड हाईलाइटिंग कंसल्टेंसी एरियाज एंड इन लॉस्ट स्पॉट एनालिसिस ऑफ अवर सेल्स वी आर ट्रूली ग्रेटफुल दैट वी हैव योर कंसल्टेंसी एंड वी विल बी टेकिंग योर गाइडेंस एंड कंसल्टेंसी इन प्रेजेंस एज वेल।